हेलो दोस्तों, मेरे पास आ चुका है मैकडॉनल्ड्स का वायरल सॉक्स। चलिए इसे अनबॉक्स करके देखते हैं। तो गाइस हम इसे बाहर निकाल रहे हैं और ये बहुत ही खूबसूरत सॉक्स है। फाइनली ये मेरे पास आ गया है और ये बहुत खूबसूरत है गाइस। इसका डिज़ाइन सुपर्ब है, मस्त, एकदम एक नंबर जैसे। और हम इसके बाद दूसरा वीडियो देखेंगे जिस पे हम दूसरा सॉक्स भी अनबॉक्स करेंगे गाइस। उसके लिए आप सब्सक्राइब कीजिए।